अक्सर करके बदलते हुए मौसम में बच्चों को कोल्ड फीवर या सर्दी जुकाम जैसी समस्याएं होने लगती हैं। तो आइए जानते हैं एक ऐसी मेडिसिन के बारे में कि जो मात्र एक मेडिसिन के यूज करने से बच्चों को वायरल फीवर, सर्दी जुकाम, नाक से पानी बहना या जकड़न की समस्या को ठीक कर सकता है। सिरप का नाम है सॉल्वेंट कोल्ड। सॉल्वेंट कोल्ड सिरप अगर बच्चे का उम्र 6 महीने से लेकर 2.5 साल तक है तो उसको 2 ml सुबह शाम दोपहर दे सकते हैं, जिससे बच्चे को सर्दी जुकाम जकड़न जैसी समस्या ठीक हो जाएगी और बच्चा स्वस्थ हो जाएगा। अगर मेरी वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करें और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।